में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको LG के माइक्रोवेव के बारे में बताऊंगा। LG के माइक्रोवेव में जो दो ही बहुत अच्छे फीचर दिए हुए हैं उसके बारे में बताऊंगा। पहला पॉस्चराइज मिल्क, दूसरा स्टीम। क्या करता है पॉस्चराइज मिल्क? जैसे सर आप दूध खड़े होकर बॉईल करते हैं ना घर में, तो आपको कंटिन्यू मॉनिटरिंग करनी पड़ती है कि दूध उबल के गिरे ना। साथ ही साथ जब दूध गर्म करते हैं तो उसके न्यूट्रिशन भी खत्म हो जाते हैं। उसके लिए LG के पास बहुत अच्छा सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन यह है कि हमने इसमें कंटेनर दे रखा है। कंटेनर में आप 1 लीटर, 1.5 लीटर, 2 लीटर मिल्क स्टोर करके आप पॉस्चराइज कर सकते हैं। इससे क्या होता है, दूध के न्यूट्रिशन भी खत्म नहीं होते, साथ ही साथ जो दूध में बैक्टीरियाज होते हैं उसको भी किल कर देता है। अब हम बात करेंगे स्टीम की। स्टीम से क्या फायदा है? आज की डेट में सबको स्टीम का बना हुआ खाना पसंद है, लाइक स्टीम चिकन, लाइक मोमोज, लाइक गाजर का हलवा। अभी तक माइक्रोवेव में अंडे नहीं बॉयल हो सकते थे, तो उसके लिए हमने ये बहुत अच्छा सा कंटेनर दे रखा है। इसमें आप एक साथ 9 अंडे भी बॉयल कर सकते हैं। आपको हमने आज बताया स्टीम और पॉस्चराइज मिल्क के बारे में। हमें आशा है कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। थैंक यू सो मच।